मेरा नाम यश है। मेरे जनरल नॉलेज सिस्टम में आपका स्वागत है। तो आज का हमारा सब्जेक्ट है वैक्यूम क्लीनर। तो आज हम कुछ जो डेली लाइफ में हमारी चीज़ें आती है हम उनसे वैक्यूम क्लीनर बनाएंगे। तो फ्रेंड्स, हम आज इन इंग्रेडिएंट्स से हम आज वैक्यूम क्लीनर बनाएंगे। जो कि आपको ये बॉटल मिल जाएगी कहीं से भी। ये हमने कुछ इस तरीके से 3 पीसेस में काटी है। आप ये मार्क से भी काट कर सकते, आप मार्क लगा कर भी काट सकते हैं ऐसे। हमको सिर्फ इसके ये पीस की ज़रूरत नहीं है, तो हम इसे फेंक देंगे। एक ये डीसी मोटर राउंड वाली, इसका हमने पॉजिटिव ये रखा है, नेगेटिव ये रखा है। ये आप कर सकते हैं। इसकी मैं इसका अगले वीडियो जरूर देखें, अगला वीडियो इसके बारे में ही। तो फ्रेंड्स, अब हम आपको दिखाएंगे कि कैसे वर्क करता है। इसके हम पॉजिटिव साइड में पॉजिटिव इंडिकेटर लगाएंगे और नेगेटिव में नेगेटिव। आप देख सकते हैं इसे, ये बहुत तेज चल रहा है। हाँ, तो फ्रेंड्स, हमें एक चाहिए व्हील, या आप किसी भी गाड़ी में से लेकर आ सकते हैं। एक छोटा सा नेट इस तरीके का। तो लेट्स स्टार्ट फ्रेंड्स। अब हम स्टार्ट करते हैं वैक्यूम क्लीनर बनाना। करेक्ट। तो फ्रेंड्स, अब हम इसे लेंगे। हमने इस साइड एक 2 होल बनाने हैं ऑलरेडी। आप इसे किसी पिन से भी बना सकते हैं। एक ही साइज पे दो होल। हम इसे एक तरफ से इस साइड से हम कुछ ऐसे अंदर कर इंसर्ट करके, मोटर को नीचे का मुंह रहना चाहिए मोटर का, और इस साइड से इन दोनों साइड से ये आउट आ जाएगा। अब इसे हम रख के फ्रेंड्स, अब हम इस साइड इसे इंडिकेटर कनेक्टर लेकर इस साइड से एक बार राउंड ले लेंगे। एक पूरा राउंड ले लेंगे हम कुछ ऐसे फुल राउंड लेकर, नेगेटिव टर्मिनल को नेगेटिव तरफ लेकर एक राउंड यहाँ का भी ले लेंगे। उसके बाद हम थोड़ी हॉट मेल्ट ग्लू का यूज़ करेंगे। ये स्पेशल ग्लू है, या आप कैसे भी परचेस कर सकते हैं। कुछ एक साइड से आप यहाँ लगा देना। इसे थोड़ी देर अब इसे थोड़ी देर के लिए रख देते हैं ताकि ये सूख जाए। अब हम इसके बाद ऐसा नेट का कपड़ा लेंगे, उसे इसके ऊपर हम यहाँ से ग्लू में करेंगे। पहले हम थोड़ी देर रुक के ग्लू को रेस्ट होने देंगे। तो पूरी सूख चुकी है अच्छे तरीके से। अब हम नेट का कपड़ा लेकर अपनी हॉट मेल्ट ग्लू लेकर इसे ऐसे इस तरीके से राउंड में लगाएंगे। आप अपनी ग्लू गन को ज़्यादा हॉट होने दीजिए, जिससे वो अच्छे से चिपकेगी। अब हम कपड़ा लेकर कुछ इस तरीके से इस पर चिपका देंगे और उसे थोड़ी देर टाइम देंगे सूखने के लिए। तो आप इसे अपनी सीजर से काट सकते हैं। हम इसे कुछ राउंड शेप में काट देंगे। तो फ्रेंड्स, हमने ये काट लिया है। अब हम इस पे एक्स्ट्रा सिक्योरिटी के लिए हम इस पे सेलो टेप लगा देंगे, या कोई भी स्टेशनरी की दुकान से परचेस कर सकते हैं। अब हम इसे कट करेंगे। तो हमने इसे टेप से अच्छे से लगा लिया है। अब हम बैटरी को यहाँ फिक्स कर देंगे। इसके लिए आप व्हील्स भी ले सकते हैं। व्हील्स इस तरीके से कुछ गार्ड करने के लिए हम ले सकते हैं। आप चाहे तो लगा सकते हैं, वरना आपकी कोई ज़रूरत नहीं। मुझे तो ऐसे ही वैक्यूम क्लीनर अच्छा लगता है, इसलिए हमें व्हील की कोई ज़रूरत नहीं है। तो हमने जो ये पार्ट लिया है, हम इसे भी सेलो टेप से अच्छे से लगा देंगे। तो फ्रेंड्स, हमने इसमें एक साइड टेप लगा दिया है। अब हम इस साइड रखकर इस पर भी टेप लगा देंगे और इसे कट कर लेंगे। ये आपको कुछ इस तरीके से बन जाएगा। और आप इसे खोलने के लिए अच्छे से टेप लगाएं। टेप में कोई कंजूसी ना करें। हम इस तरीके से 1-2 बार रोटेट कर देंगे इसे पूरी तरीके से।
हमने इसे झुकाया है थोड़ा ताकि ये कचरे को जल्दी भर ले, डस्ट को। अब हम आप ऐसे शोल्डर लेकर इसके पीछे के साइड होल भी कर सकते हैं। तो फ्रेंड्स हम इसे होल करते हैं। अगर आप छेद इसमें होल नहीं करेंगे तो आपका वैक्यूम क्लीनर बिल्कुल भी नहीं चलेगा, इसलिए आप बड़े बड़े होल कीजिए थोड़े, जिससे एयर पास हो। आप इसे कुछ रोटेट कर करके इस भी से वर्क में ले सकते हैं, जिससे इसके होल जल्दी होंगे। हमने 5 होल कर दिए हैं पीछे 5 इसके कारण। तो फ्रेंड्स अब इसे हम टेस्ट करेंगे। तो फ्रेंड्स आप इसे बैटरी चिपका लो, आप ऐसी बैटरी चिपका सकते हैं 9 वोल्ट की। ये आपके ज़्यादा यूज में नहीं आएगा तो ये आपकी बैटरी ज़्यादा नहीं दिखाएगा, इसलिए डोंट वरी। हम इसे अच्छे से ग्लू लगा देंगे इस साइड, जिससे बैटरी बाहर ना आए वैक्यूम चलते समय। अब हम इसे थोड़ी देर सूखने देते हैं। तो फ्रेंड्स अब हम इसे टेस्ट करते हैं। ये इस साइड हवा दे रहा है, यानी कि यहाँ से खींच लिया है। पेपर प्लीज। आवाज देखिए आप कितनी अच्छी आ रही है। ये ज़्यादा आवाज़ भी नहीं करता है, नो साउंडेबल। यहाँ से हवा भी खींची है, यहाँ से हवा फेंक दिया है, यहाँ से खींच लिया है। तो फ्रेंड लेट्स टेस्ट इट। तो फ्रेंड्स आप देख सकते हैं इसे कितनी अच्छे से तरीके से डस्ट को इंसर्ट कर लिया। आप देख सकते हैं डस्ट यहाँ पर आकर रुक चुकी है। इस तरह हमारा ओके। अब हम इससे आप अपनी मम्मी की हेल्प भी कर सकते हो, आप अपनी मम्मी का काम भी बता सकते हो, हाथ भी बटा सकते हो। तो लेट्स फ्रेंड ऐसी ही चीज़ें करते रहिए और नॉलेज 360 को प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सब्सक्राइब कीजिए।